Namaskar and good evening, everyone. We welcome you to today's episode on Artist Showcase of Showcase Studio by Showcase Events. I'm sorry, we've got a terrible background behind me, but I did not want to be there on the show today. I've got terrible internet today, so a great chance I'll be dropping off again and again, but please forgive me for this, but I did not want to miss today's show for sure. Because today we have a very, very fascinating artist and a very fascinating instrument. And honestly, from the day when I got to know about it, it's really caught my fancy. It is something which has the tonal quality of a sarangi, but plays like a violin. And it's exceptionally interesting to see the number of strings and the kind of additions that have been done to this instrument. So I'm not going to speak too much about it, and I'd be very happy to bring our artist for today on stage, who is going to talk about it. And his name is Naveen Gandhar. But before I bring him on stage, I would like to share a little bit about the artist. So just give me 2 seconds and I'm going to tell you about him. So Naveen Gandhar is an exceptional and versatile artist who plays a very unique bow instrument called the Bela Bahar. It's an invention of his father, Pandit Babulal Gandhar. A multidimensional personality, Naveen is also an excellent tabla soloist and founder of Anuraj Classical Band. He has been representing India not only for Indian classical music, but most genres of music. So please join me in welcoming on stage Pandit Naveen Gandhar. Namaskar. Namaskar and good evening. And welcome to Artist Showcase. Thank you, Naini ji, for bringing me here. And I thank the Showcase Studio team for everything they have done for this show. And our viewers also. Yes, thank you so much for being a part of this. And we are really delighted and excited to know more about the instrument. So I think before we go into the performance, would you like to share about the instrument with our audience and show them what it looks like? Tell them a few things about the instrument, then we have the performance, and then later we can come and talk about it. Yeah, sure. This instrument, Bela Bahar, it's not only a gift of music for me, but for all music lover and music world. Ji. Actually, I feel myself very like one of the richest musician by having this instrument by heredity, because this is a unique invention of my father, Pandit Babulal Gandharv ji. Wow. So in short, my father had learned sarangi, vocal and violin. Ji. And then he was fascinated towards the violin more because of the style. And the technique was also easy. And in sarangi, they use 3 fingers. And in this instrument, the 4 finger is extra. And the technically, precisely the note playing is far, I should say, feasible than other bow instruments. And the speciality of this instrument is its lyrical playing. Like if other than classical music, if I play a song, then I mm-hmm. think I can project almost 95% of the song. Oh, so and very, initially, very yeah, initially I started as a tabla player, like almost like all children, I was playing like this, playing gadbad and everything. And then I don't know at what age I was playing the theka with my father. And then he put me under Ustad Allah Rakha Khan Saab. Initially, Pandit Vishwanath Mishra ji for a year. And then my father met Taufik Bhai in a recording and asked that if he can learn from your father. Then Taufik Bhai willingly said that musician's son will be always welcome, and I got privilege to learn from him. How beautiful. And then I had this instrument in my home, but whenever I tried this instrument, it was like very difficult.
जी बट देन आफ्टर माई मदर्स एंड माई फैमिलीज ब्लेसिंग आई कुड प्ले लिटिल बेटर। तो आपके गुरु आपके फादर थे इस हाँ इंस्ट्रूमेंट के जी लिए। हाँ, मेरे मेरे एक्चुअली मेरे फादर तो हैं ही सही गुरु, पर मैं जिन जिन को सुनता हूँ और जिन जी जिन को मैं फॉलो करता हूँ, मैं सभी को गुरु मानता हूँ। जैसे कि मेरे मेरे दादाजी पंडित काशीराम जी, फिर मेरे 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 जो पैटर्नल अंकल हैं वो उनको भी सब मैं सुनता हूँ। फिर मेरे मेरे मामा मामा लोग हैं, मेरे मम्मी की घर की तरफ सब तबला प्लेयर हैं, तो उसकी वजह से मुझे तबले में भी उनसे इंस्पिरेशन मिली। और इस तरफ पे सब मेलोडी वाले हैं, तो दोनों घरों का कुछ मिश्रण ऐसा हो गया कि मैं दोनों इंस्ट्रूमेंट बजाने लगा। और बहुत फिर खुशी जैसे हुई। अच्छे अच्छे आर्टिस्ट हैं, जैसे उस्ताद रईस खान साहब है, पंडित राम नारायण जी हैं, गुलाम अली साहब है, लता मंगेशकर जी हैं, किशोरी अमंगर जी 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 हैं, और जी जाकिर साहब हैं, तारिक खान साहब है। तो ऐसा ऐसे इनको सुन सुन के मतलब करने लगा और आज आपके सामने हूँ। बहुत खूबसूरत। और क्या इतना संगीत आपको विरासत में मिला दोनों साइड से। आई थिंक दिस इज वेरी फॉर्चुनेट। सो अब हम लोग बातें जी बाद में करेंगे। हमारी ऑडियंस भी वेट कर रही है और हम लोग भी वेट कर रहे हैं आपका शो सुनने के लिए। सो जी नेटवर्क जी की वजह से हमने, ताकि इंस्ट्रूमेंट का आवाज डिस्टॉर्ट नहीं हो, हम ऑडियंस से बताना चाहते हैं कि हमने इसको रिकॉर्ड करा है ताकि बिल्कुल शो में कहीं पे भी खामी ना आ पाए और आप एक्चुअली इंस्ट्रूमेंट को एंजॉय कर पाए। सो अब जी हम जी दोनों पीछे बैठते हैं और सबको हम कॉन्सर्ट सुनाते हैं और हम भी सुनते हैं। सो आइए हम जी जी पीछे बैठे एंड राजश्री प्लीज अगर आप करेंगी तो।
Tabla. Thank you.
नवीन जी, बहुत खूबसूरत। धन्यवाद धन्यवाद। मेरे तो सिग्नल इतना खराब था, लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा बीच बीच में मेरे को आता रहा, और मैं अभी बैठ के आराम से सुनूंगी। होपफुली एट नाइट व्हेन इन द हॉस्पिटल नोबडी इज वर्किंग ऑन द इंटरनेट, मे बी द सिग्नल्स वर्क बेटर। बट बहुत खूबसूरत था। इनफैक्ट ऑडियंस के अंदर भी बहुत सारे क्वेश्चन भी आ रहे हैं इस इंस्ट्रूमेंट के बारे में। और इनफैक्ट एक हसन साहब है, उन्होंने एक कमेंट दिया है कि साउंड ऑफ द वायलिन इज मोर मेलोडियस देन दिस, क्योंकि हम वायलिन बजा ही नहीं रहे थे। इसकी हाँ टोनल क्वालिटी इस इंस्ट्रूमेंट की एक सारंगी की क्वालिटी है। सो जी जी आपको आपको वो ही फील मिला होगा, लेकिन ये बजती एक वायलिन के जैसे है, जो हमने बिल्कुल शुरू में इंट्रोड्यूस किया था इंस्ट्रूमेंट के बारे में। सो आप थोड़ा सा अपने अपने बारे में थोड़ा सा बताना चाहेंगे? आपने बहुत कुछ शुरू में बताया था, लेकिन इससे पहले कि मैं ड्रॉप ऑफ हो जाऊं, तो थोड़ा सा अपने बारे में बताएंगे कि आपकी म्यूजिकल जर्नी किस उम्र में शुरू हुई, और इसके बाद, और जैसे अब बेला बहार आप बजा रहे हैं, और इसके साथ आप आगे कहाँ जाना चाहते हैं? आप मतलब कोलैबोरेशन, यू लुकिंग एट कोलैबोरेशन, और कैसे आप इसको आगे कैसे बढ़ाना चाहते हैं, थोड़ा सा बताएं हमें। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जैसे बच्चे खेलते हैं, वैसे ही मैं ऐसे तबले में आ गया, म्यूजिक में। फिर बाद जी में जब से मैंने ये बेला बार बजाना शुरू किया, तो उस टाइम पर मेरे ख्याल से 25-26 की उम्र में था। उस दौर में मैं बड़ा एंथुसियास्टिक था कि ये करना जी चाहिए, ये टूर मारने चाहिए, ये प्रोग्राम करने चाहिए। तो जब मैं बेला बार नहीं भी बजाता था, तब मैं बेला बार के प्रमोशन के लिए काफी लोगों से मिलता जुलता था और बहुत कुछ करता था। पर फिर बाद में जब मैंने इसको बजाना शुरू किया, तो मुझे इसको बजाने में इतना आनंद आने लगा कि फिर मैंने जो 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 जैसे वो है ना, मॉनिटरी जो सपने हैं, वो अपने आप ही गायब हो गया। और क्या होता है कि जब मैं रियाज करता हूँ और मेरी माता जी मेरे साथ में सुनती हैं और वो कभी वाह बोल देती है, तो वही मेरे लिए वर्ल्ड का सबसे बड़ा वो रिटर्न, वाह वाह बिल्कुल हो जाती है। और जो भी मॉनिटरी लाखों करोड़ों के बराबर है वो। और आपने बिल्कुल पूछा कि इसको लेके फ्यूचर प्लान क्या है, तो ये है कि जब मैं तबला बजाता था, तो मैंने कभी जिंदगी में सोचा नहीं था कि मुझे लोग बेला बार के नाम से जानेंगे। और पैसे के रूप में भी, जैसे तबले में बहुत ही अच्छा बजाता था, तो ज्यादा से ज्यादा 10,000, 15,000, 20,000 ऐसे मिलते थे। फिर बाद में जब मैं बेला बार बजाने लगा, तो इकोनॉमिकली भी थोड़ा मुझे मदद मिली और मुझे एक पहचान भी मिली। काफी लोगों ने मेरे बारे में छापा, आर्टिकल्स लिखे, और काफी कोलेब्रेशन भी मैंने किए। जैसे कि अभी हाल ही में मेरे एक दोस्त हैं ब्राजील में, जिनका नाम है जूलियो फालगवीना, और उनकी वाइफ है क्या नाम है, ब्लांका गिस्मोंटी। तो उनके साथ किया। फिर अभी एक इक्वेडोर में रहते हैं, एक मेरे दोस्त फेसबुक पे ऐड हैं, उन्होंने एक कोलेब्रेशन किया है मेरे साथ में, जिसमें मैंने और बेला किस बार और तबला दोनों बजाया है। फिर कुछ वर्ष पहले टेस्सियो सिस्टर्स है, उनके साथ कोलेब्रेशन किया। और मैंने एक इस इंस्ट्रूमेंट को जब मैंने हाथ में लिया था, तो बस ये मैंने एक कसम खा ली थी कि मैं इसको प्रमुख ही रखूंगा, और ज्यादा से ज्यादा अगर कोई चाहेंगे कि मैं बजाऊं उनके लिए, तो एक कोलेब्रेशन जैसा होगा जिसमें ये म्यूजिक, ये इंस्ट्रूमेंट साइड लाइन नहीं हो। बिल्कुल सही। अदरवाइज जी इसकी इस इंस्ट्रूमेंट की आगे कैसे, मतलब आप ही ने इसको आगे लेके चलना है। सो जी जी बेला बहार और भी बजाते हैं कोई, कि बेसिकली आप और आपकी फैमिली में ही है ये? नहीं, ये मेरे मेरे पिताजी के शागिर्द हैं, जो मुझसे भी कभी कभी टिप्स ले लेते हैं। जैसे भार्गव पटेल है, फिर मेरे पिताजी के भाई हैं कैलाश गंधर्व जी, फिर मेरे और कुछ दोस्त हैं, वो भी सीखते हैं। और मैं ये चाहता हूँ कि अगर हमें गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ये इस बारे में, इसको मैन्युफैक्चर करने में और इसका जो शिक्षा है वो देने में अगर हमें थोड़ी मदद मिल जाए, तो फिर ये और आम लोगों तक भी पहुंच जाएगा और कम कॉस्ट में मिल जाएगा, ये तो सोचा है। नवीन जी, आप क्लासेस लेते हैं बेला बहार की? बेला बार की क्लासेस तो नहीं लेता हूं, क्योंकि इसको बनाना बड़ा मुश्किल होता है। तो जो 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 वायलिन प्लेयर है उनको मैं सिखाता हूँ। वायलिन प्लेयर है, अच्छा, तबला प्लेयर, तबला तबला भी सिखाता हूँ। सो वेरी गुड। हमने आपकी कांटेक्ट नंबर का इंफॉर्मेशन नीचे शेयर किया है, सो
सो दैट हमारी ऑडियंस, बिकॉज हम लोग फेसबुक पे इसीलिए करते हैं कि जिस समय शो हो रहा होता है उस वक्त कुछ लोग ही ज्वाइन कर पाते हैं और बहुत लोग बाद में भी देखते हैं. सो सबके पास आपकी इन्फॉर्मेशन आ गई है. सो कोई भी आपसे कॉन्टैक्ट करना चाहता है क्लासेस के लिए तो प्लीज डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कीजिए. और अगर सपोज ये नंबर मिस हो गया है, आप सबके पास हमारी इन्फॉर्मेशन है, आप कभी भी हमें मैसेज करिए, मेल डालिए, हम आपको डायरेक्टली नवीन जी के साथ कॉन्टैक्ट करा देंगे और आप उसके बाद अपना आगे डिवेलप कर सकते हैं. सो थैंक यू नवीन जी. आप ये इंस्ट्रूमेंट सुन के, इसके बारे में सुन के बहुत अच्छा लगा हमें. और सबसे बड़ी बात है कि हमें आज लग रहा है कि जैसे आतिश शोकेस का एक और बहुत बड़ा मायना सफल हुआ, जिसके लिए हमने आतिश शोकेस शुरू किया था कि हम नए आर्टिस्ट, नई आवाजें और नए इंस्ट्रूमेंट्स को बाहर ले आए. और आज एक बिल्कुल नया इंस्ट्रूमेंट जिसके बारे में हम सबको मालूम ही नहीं था, उसके बारे में आपने बताया. सो आपका बहुत बहुत इंस्ट्रूमेंट के, नैनी जी, इस इंस्ट्रूमेंट के डायमेंशन इतने हैं कि ये जो टाइम, ये जो समय है, बहुत कम है उसके लिए. तो फिर कभी ये मौका मिला. और मैं अपने जो सुनने वाले हैं और जो मुझे पहली बार देख रहे हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि वो फेसबुक पर जाके मेरे प्रोफाइल में अगर स्क्रॉल करेंगे वीडियोस, तो बहुत सारे वीडियोस है जिसमें हर तरह का म्यूजिक मैंने कोशिश की है बजाने की, और तबले के भी बहुत सारे सोलो के वीडियोस हैं. और एक मेरा बैंड है अनुराज क्लासिकल बैंड, जिसमें हमने क्लासिकल और जैसे कंटेम्प्रेरी म्यूजिक बोलते हैं उसका एक मतलब, और रिदम का भी समावेश है उसमें. तो अनुराज क्लासिकल बैंड बना है जिसमें मेरे भाई साहब हैं, और फिर बहुत अच्छे अच्छे म्यूजिशियंस को हम इनवाइट करते हैं इसमें बजाने के लिए, तो उसका भी लुत्फ उठा सकते हैं. बिल्कुल. और एक बात मैं जरा बोलना भूल गया, इस रिकॉर्डिंग में मेरे साथ तबले पे आदित्य ढेकले थे. यस, उनका हमने नाम ही नहीं लिया. बिल्कुल भी, बहुत खूबसूरत संगत की, बहुत ही खूबसूरत, बहुत खूबसूरत संगत की. और उन्होंने भी एक आदित्य एकेडमी भी शुरू की है, तो किसी को तबला भी सीखना हो तो उनसे भी संपर्क कर सकते हैं, मुझसे भी कर सकते हैं. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. सो वो आपका नंबर तो हमने डाल ही दिया है. सो जब कोई भी आपसे संपर्क करता है तो उसके साथ आप करा सकते हैं. सो आप एक और काम कीजिए हमारे लिए, इनफैक्ट उसके साथ थोड़ी इन्फॉर्मेशन हम शेयर कर पाएंगे बेला बहार के बारे में. बेला बहार के अलग अलग अंग की डिस्क्रिप्शन आप अपने फेसबुक पे डाल के आप हमें टैग कीजिए और हम आगे शेयर करेंगे, सो दैट और लोगों को पता लग पाए कि एक ही इंस्ट्रूमेंट जो है उसके कितने अंग है और क्या क्या इसके अंदर क्या क्या. और फिर हम इसका अलग बताएंगे कि अगर आप इसको एक वायलिन के साथ कंपेयर करते हैं तो दोनों के बीच में कितना अंतर है, मतलब क्यों टोनल क्वालिटी में फर्क है. अगर शेप मिलती जुलती है, वो इंस्ट्रूमेंट है, लेकिन फर्क कहाँ पे आता है. सो वो बहुत अच्छा रहेगा ऑडियंसेस को बताने के लिए. सो थैंक यू सो मच. आई थिंक इससे पहले माई नेटवर्क हैज जस्ट बीन लकी कि मैं 10 बारी बीच में शो के गिरी हूँ लेकिन अभी बची हुई हूँ. सो थैंक यू टू द शोकेस स्टूडियो टीम. राची इनफैक्ट पुअर थिंग इज ऑन स्टैंड बाय बिकॉज आई टोल्ड अगर मेरा ड्रॉप ऑफ होगा तो शी विल कम इन. सो थैंक यू सो मच. एंड थैंक यू नैना एंड राची, बोथ ऑफ यू फॉर मैनेजिंग एवरीथिंग बैक एंड. थैंक यू नवीन जी वेरी मच फॉर कमिंग एंड ज्वाइनिंग विद अस ऑन आवर शोकेस. And it was an absolute pleasure and honor to have you with us. And thank you to our audience. हाँ, मेरी तरफ से ऑडियंस का भी बहुत बहुत शुक्रिया, जो अभी देख रहे थे और जो बाद में भी देखेंगे उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया. और नैना जी का धन्यवाद, राजश्री जी का भी धन्यवाद, और नूर जी का भी धन्यवाद, और सबसे ज्यादा आपका धन्यवाद नैनी जी. नहीं नहीं, आपने किया, मैं तो सिर्फ आके बोलती हूँ यहाँ पे, बस काम सब लोग आप करते हैं. बट ऑफकोर्स ये जितने भी कमेंट्स ऑडियंस के हैं प्लस और भी आते रहेंगे, सो आप फेसबुक पे जाके देख लीजिए, बहुत अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स हैं आपके लिए. सो वो हम बाद में जवाब देते रहेंगे. सो थैंक यू टू द ऑडियंस फॉर ज्वाइनिंग अस येट अगेन फॉर अ ब्यूटीफुल इवनिंग ऑफ म्यूजिक फॉर अ न्यू इंस्ट्रूमेंट ऑल टुगेदर व्हिच वी एंजॉयड शोकेसिंग एंड आई होप यू लव्ड वॉचिंग इट टू. सो नेक्स्ट वेंसडे अगेन वी हैव अनदर वेरी वेरी इंटरेस्टिंग शो, details of which will come on the coming Monday. So, ladies and gentlemen, we look forward to seeing you next Wednesday, 7 to 7:30 p.m. Same place, Artist Showcase of Showcase Studio by Showcase Events. Till then, take care of yourselves and stay safe. Do not let the third wave enter your homes. Good night and take care. Good night.